Where are you from? I'm from Afghanistan. Afghanistan. Which Yes. part of Afghanistan? It's the north part of Afghanistan, Kabul, and one province is called Parwan province. The payment was not good and the work was very hard for me, so I decided to find a good way to support our family. अच्छा, तो ये देखें, ये ओवर साइज लोड किस तरह जाता है, उसके बिल्कुल पीछे जो है वो गाड़ी फॉलो करती है उसको, ये आप देखें। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मोहम्मद जुनैद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जुनैद यूएसए ब्लॉग। एक नए ब्लॉग में आपको वेलकम करता हूं और उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। तो स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। जैसा कि आपको पता है कि हमारा ट्रक ख़राब हो गया था, तो हमने पहले हम लोग एक और अफ़गानी भाई के साथ आए थे, तो उन्होंने हमें यहाँ ड्रॉप किया और यहाँ से अभी हम लोग टेक्सास में हैं और यहाँ से हमने एक दूसरे ट्रक के अंदर बैठे हैं जो कि सीधा ह्यूस्टन जा रहा है। तो इंशाल्लाह अभी हम लोग टेक्सास के अंदर हैं और रात तक इंशाल्लाह हम लोग ह्यूस्टन पहुँच जाएंगे। तो आज का वेदर मैं आपको दिखाता हूँ कि देखें, हल्के हल्के बादल आए हुए हैं, ये देखें आप। काफ़ी अच्छा मौसम है आज का और बहुत इन्जॉय किया मैंने इस ट्रिप के अंदर और काफ़ी मुझे मज़ा आया। और मैंने आप लोगों के साथ भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की है कि जैसे हमारा ट्रक ख़राब हो गया और उस हालत में हम लोगों ने क्या किया, किस तरह टो किया, सारी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको इस ट्रिप के अंदर दी। सैलरी के बारे में बताया कि ट्रक ड्राइवर की इनकम कितनी होती है, नया ट्रक कितने का होता है। तो बस आप लोगों की सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है। आप मेरी वीडियो को एंड तक जो है वो लाजमी देखें। तो आज हमारा ये रोड ट्रिप का जो ट्रक का है वो लास्ट ट्रिप है। इंशाल्लाह आज हम लोग ह्यूस्टन वापस पहुंच जाएंगे अपने घर और मैंने अपनी फैमिली को बहुत मिस किया। इस ट्रिप के अंदर मैंने देखा है कि रोड के ऊपर जो ट्रक ड्राइवर्स होते हैं वो जैसे कि पाकिस्तान में होता है, एक दूसरे के साथ रेस वगैरह लगा रहे होते हैं। तो यहाँ पे ऐसा मैंने अपने ट्रिप के अंदर नहीं देखा। मुझे कोई ऐसा ट्रक नज़र नहीं आया जो एक दूसरे के साथ जो है वो रेसिंग कर रहे हों। सब अपनी अपनी लाइन के अंदर जो है क्योंकि दो लाइंस होती हैं, तो ट्रक जो है वो हमेशा साइड वाली लाइन में जो है वो ड्राइव होता है। अगर उसको ओवरटेक करना होता है तो ओवरटेक करके वापस अपनी लाइन के अंदर आ जाता है। तो यहाँ पे इस किस्म का मैंने तो अभी तक इस ट्रिप के अंदर नहीं देखा कि कोई रेसिंग कर रहा है या एक दूसरे के साथ जो है वो रेसिंग हो रही है। तो इस तरह का मैंने यहाँ पे कोई भी ऐसा नहीं देखा कि जिसमें जो है ट्रक ड्राइवर्स एक दूसरे के साथ रेसिंग कर रहे हैं। और काफ़ी अच्छा माहौल होता है, कोई आपको परेशान नहीं करता। यहाँ पे आप अगर अपनी स्पीड लिमिट के अंदर जा रहे हैं तो पुलिस भी आपको बिल्कुल जो है वो आपको तंग नहीं करेगी, परेशान नहीं करेगी। आप सीधा अपने रास्ते के अंदर और अपनी मंजिल की तरफ जो है वो आसानी से जा सकते हैं। यहाँ पे सब सहूलत जो है मैंने आपको दिखाई है, शावर का सब सहूलत आपको ट्रक ड्राइवर्स को जो है वो इजीली जो है वो यहाँ पे मिल जाती है। तो अभी अली भाई ने ड्राइव की है, तो अली भाई यहाँ अंदर सो रहे हैं, आप मेरे पीछे दे सकते हैं। यहाँ पे ऐसा कर्टन लगाया हुआ है और अली भाई जो है वो आराम कर रहे हैं। और ये ट्रक ड्राइवर ने ओवरटेक किया हमें और वापस अपनी लाइन के अंदर जो है वो आ गया। अच्छा, तो अभी मैं यहाँ पे आपको ड्राइवर से बात करवाता हूँ और इनसे भी क्वेश्चन आंसर करते हैं कि इनका कैसा एक्सपीरियंस है ट्रकिंग के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम ब्रदर। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। एंड कैन यू टेल मी योर नेम प्लीज़? Yeah, my name is Najibullah Siddiqui. Najibullah Siddiqui. Yes. Can you tell me about when you start trekking? It's about around 9 months that 9 months? yeah. Okay. And where you from? I'm from Afghanistan. Afghanistan. Which Yes. part of Afghanistan? It's the north part of Afghanistan, Kabul. One province is called Parwan province. Okay. And how long you live in Houston? 2 years. 2 years. 2 years? Yeah. Okay. What you do before trekking? Before trekking, when I came here, I went as a worker in assembler and Daikin company, which is the Goodman.
AC working company. They manufacture AC, Oh, air they conditioner. manufacture the AC. Yes, yes. Okay. And after that, I worked there for a long time, and I see the payment was not good, and the work was very hard for me. So I decided to find a good way to support our family. When you start trucking, so how you get the license? Like how many months it will take to get the license? It was just for me. It was just 1.5 months, and after that I got the permit, and I went for a road test. After I studied about all the tracks, and after that I got my license, and I start driving with a company. So it's very important to, when a driver, when a person wants to take the license, first of all you should study about and find all information about the tracks, and he should register himself as a student in one school, and after he finished studying and lessons, he can before go to school, he can study by the food, with lots of apps, the law, everything. तो ये आप सामने देखें, एक ट्रक के ऊपर दूसरा ट्रक जो है वो लोड करके लेके जा रहा है। खाली इसका ट्रेलर है पीछे ट्रक के ऊपर जो रखा हुआ है, और प्रॉपर चेन की तरह जो है वो बांधा हुआ है। अच्छा, तो एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको और देना चाहूँगा कि अगर आपके पास ओवर साइज़ ट्रक है, जैसे जो जिसका साइज़ थोड़ा एक्स्ट्रा होता है, तो आपको अगर वो रोड के ऊपर चलाना है तो उसके लिए आपको अलग से एक परमिट लेना पड़ता है, परमिशन लेनी पड़ती है। उसके बाद ही आप लोग वो जो है रोड के ऊपर लेके आते हैं, और उसके साथ गाड़ियाँ भी होती हैं जो गाइड करती हैं ट्रैफिक को, और पूरा कंट्रोल करके जो है वो फॉलो करके गाड़ी को जो है वो जाना पड़ता है उस ट्रक को। तो वो भी एक होता है यहाँ पे, क्योंकि आपका जितना ट्रक का साइज़ है आप उसके ऊपर माल भी जो भी लोड है वो एक प्रॉपर वे के अंदर जो है उसके ऊपर लोड करना पड़ता है, कोई भी लोड ट्रक से बाहर ना जा रहा हो। तो इस चीज़ का भी बहुत ख्याल करना पड़ता है यहाँ पे। अच्छा, तो ये देखें, ये ओवर साइज़ लोड इस तरह जाता है, उसके बिल्कुल पीछे जो है वो गाड़ी फॉलो करती है उसको, ये आप देखें। अच्छा, तो आज की वीडियो यहीं ख़त्म करता हूँ। इंशाल्लाह एक नई वीडियो में एक नए ब्लॉग के साथ आपके साथ हाज़िर होऊँगा। अल्लाह हाफ़िज़, फ़ी अमान अल्लाह।